Hello everyone. As you know that students of Exergic have performed brilliantly in GATE 2019, and we recently actually conducted a facilitation ceremony, an award ceremony for some students of Exergic from all across India. Okay, so rank one is actually test series user. This year's rank one is test series user of Exergic. So he was also there. So we prepared a list of questions which were asked to us by many of the students, that they wanted to know those questions, the answer of those questions from All India Rank 1, that how he prepared his revision strategy, how he used the 3 hours of the examination, how he attempted test series, how he dealt with low marks in test series. All these things we are going to share with you, which All India Rank 1 Sumit Bhambu has answered. Okay, so it's a collection of a very comprehensive guide to GATE preparation, and make sure that you watch it till the end, because there are some certain very genuine and very useful tips that he has shared, which are generally not shared anywhere else. Even his last two statements also are very effective, very important for your GATE preparation. So make sure that you watch this video till his last statement in this video. And his interview is going to be in Hindi. So those of you who want to have English subtitles, they can simply go to the settings of the video on YouTube and they can turn on the captions or subtitles in English. Okay, so whatever he will say, the English subtitles will also come below. Optional. You can on it or you can keep it off. Okay, so let's start the video. Hello friends, mera naam Sumit Bhambu hai and I am the GATE Mechanical Engineering topper for 2019. I completed my graduation from IIT Bombay in 2014 and I appeared in GATE 2019 and it was my first attempt. Since last few days I have been getting many questions from future aspirants about my strategy for all the subjects. So first of all, I would like to advise all of you to have a clear understanding of your concepts. आप किसी भी सब्जेक्ट को चूज़ करें, ऐसे किसी में ऐसा नहीं है कि बहुत डिफरेंट स्ट्रैटेजी हमें यूज़ करनी है. जनरली सेम स्ट्रैटेजी है, बट ये है कि कुछ टॉपिक्स हैं जैसे थर्मोडायनेमिक्स है, फ्लूइड मैकेनिक्स है, मशीन डिज़ाइन और थ्योरी ऑफ मशीन्स, इनके न्यूमेरिकल्स लेंदी होते हैं और काफ़ी आपको कैलकुलेटिव अप्रोच लगानी पड़ती है. तो इन सब्जेक्ट्स के लिए मेरा सजेशन होगा कि आप इंटरमीडिएट स्टेप्स की कैलकुलेशन ना करें, क्योंकि उससे आपका टाइम वेस्ट होगा. आप एनालिटिकली उसको सॉल्व करें और फाइनल स्टेज पे जब आप आ जाएं, उसी टाइम आप वर्चुअल कैलकुलेटर के थ्रू फाइनल आंसर कैलकुलेट करें. सेकेंडली, इन क्वेश्चंस में ऐसा देखा गया, मैंने ऐसा देखा कि सिमिलर सेट ऑफ डेटा होता है और उससे हमें एक वेरिएबल फाइंड आउट करना होता है. जैसे शाफ्ट डिज़ाइन का क्वेश्चन होता है तो आपको पावर, RPM और इसकी स्ट्रेस की वैल्यू दी होती है. तो मैंने इसका पूरा जब सॉल्व किया तो डायरेक्टली एक सिंगल लाइन का फॉर्मूला निकल के आया था. तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इस टाइप के शॉर्टकट हर टॉपिक के बनाएं जिसमें बन सकें. जैसे एक मशीन डिज़ाइन का एग्जांपल मैंने दिया, ऐसे फ्लूइड में भी बनते हैं. ये एक स्ट्रेटजी थी. बाकी जैसे थ्योरी सब्जेक्ट्स हैं, मटेरियल साइंस है और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का थोड़ा बहुत पोर्शन, इसके लिए तो मेरा यही है कि आप रेगुलरली रिवाइज़ करें अपने नोट्स को, और जो भी आपको पॉइंट्स मेमोराइज़ करने हैं आप उनके लिए छोटे मोटे ऐसे ट्रिक्स बना सकते हैं. कॉम्पोजिशन, अलॉय कॉम्पोजिशन हुआ जैसे, या जिसकी अलॉयज़ की कहाँ किसकी एप्लीकेशन है, तो वो आपको थोड़ा सा मगिंग अप करना पड़ेगा. इसके अलावा जैसे सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप जितना हो सके प्रैक्टिस करें डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस. रिपीटेटिव क्वेश्चंस करने का फ़ायदा नहीं होगा, प्लस आपका टाइम भी वेस्ट होगा और आपकी नई लर्निंग भी नहीं होगी. इसलिए जितना हो सके आप वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करें, उनसे आप एनालिसिस भी करें कि आप जहाँ गलत हो रहे हैं वहाँ क्यों गलत हो रहे हैं, जहाँ टाइम लग रहा है वहाँ क्यों टाइम लग रहा है. आप किसी तरीके से उस क्वेश्चन को अगर फास्ट वे में करेक्टली सॉल्व कर सकते थे तो आप ऐसा करें. मैन्युफैक्चरिंग जैसे एक टॉपिक है जिसमें थोड़ा थ्योरी पोर्शन भी है, प्लस आपको न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करने होते हैं मर्चेंट एनालिसिस के ऊपर. तो इसके लिए सजेस्ट ये करूँगा थ्योरी के लिए कि आपको मगिंग अप करनी पड़ेगी कास्टिंग के लिए, वेल्डिंग के लिए. तो इसके लिए शॉर्ट नोट्स बनाएं जिससे कि आप रिवाइज भी फास्ट कर लेंगे और आपको मगिंग अप करने में भी हेल्प होगी.
न्यूमेरिकल्स के लिए तो वही है कि आप फॉर्मूला शीट्स बनाएं, और मैं ये हर सब्जेक्ट के लिए सजेस्ट करूंगा क्योंकि एंड मोमेंट पे आपके पास बहुत ज़्यादा कंटेंट हो जाता है मगिंग अप करने के लिए। तो जब आपके पास फार्मूला शीट्स रेडी होंगी हर टॉपिक के, तो आप फटाफट आप रिवाइज भी कर सकते हो और वो फार्मूलेज आपके टिप्स पे भी होंगे। सेम ऐसा इस बात के इन सब्जेक्ट्स के लिए भी सही है, जैसे आईसी इंजन, पावर प्लांट और अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स, आरएसी, इनके अंदर भी फार्मूलेज हैं डायरेक्ट एफिशिएंसीज के, बीएमईपी के, और इनके जो कि गेट के अंदर एज इट इज़ फार्मूला अप्लाई करके आप वो सॉल्व कर सकते हो फास्ट में। हीट ट्रांसफ़र जैसे उसमें मोस्ट ऑफ द केसेस डाउट आता है रेडिएशन और कन्वेक्शन में, तो इसमें मेरा तो यही एक्सपीरियंस था कि कन्वेक्शन के फार्मूले ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है। कोई कोरिलेशन अगर क्वेश्चन में काम आएगा तो वो गेट के पेपर में दिया हुआ होगा, और इस टाइप के क्वेश्चन आते भी नहीं है क्योंकि ये बहुत लेंदी होते हैं, गिवन टाइम फ्रेम में सॉल्व नहीं होते। कंडक्शन के अंदर जो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं आप वो अटेम्प्ट कर सकते हैं इजीली, उसके लिए प्रैक्टिस ही करते रहिए। एक और डाउट जो मुझे काफ़ी एस्पिरेंट से मिला वो ये था कि मैंने क्या सोर्सेज रेफ़र किए और कौन सी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी थी। तो मैं इसके लिए कहना चाहूँगा कि मैंने इंटीग्रेटेड, मतलब मैंने क्लासरूम प्रोग्राम किया था एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में, तो मैंने तो उसी के क्लास नोट्स रेफ़र करे थे सिर्फ और सिर्फ। स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक्स मैंने मिनिमम रेफ़र करी थी, किसी कंसेप्ट में अगर मुझे डाउट होता तो ही मैं वो बुक रेफ़र करता था, क्योंकि फ्रैंकली किसी भी क्लासरूम कोचिंग में आप अगर हैं या इवन आप नहीं भी हैं तो आपके कॉलेज के जो क्लास नोट्स हैं वो आपको सफिशियंट हैं गेट के प्रिपरेशन के जो कंसेप्ट हैं वो कवर करने के लिए। जहाँ तक टेस्ट सीरीज़ की बात है, मैंने टेस्ट सीरीज़ एक्सर्जिक की ज्वाइन करी जो मेरे इंस्टीट्यूट की थी, वो मैं अटेम्प्ट करता था। इसके अलावा नेट के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चन बैंक्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे, आप वो सारे प्रैक्टिस कीजिए, और जहाँ तक आप जैसे जैसे प्रैक्टिस आप अपनी इम्प्रूव करेंगे आपको दिखेगा कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस रिपीटेटिव होते हैं। मैं ये क्वेश्चंस स्किप कर देता था क्योंकि इसमें टाइम भी वेस्ट होता था और आपको नई लर्निंग भी नहीं मिलती थी। मैं सबसे ज़्यादा कोशिश ऐसा करता था कि जितने डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस मैं करूं और जितने टेस्ट में जहाँ मेरे स्कोर कम रहा है मैं उसका एनालिसिस काफ़ी ज़्यादा करता था, ताकि उससे मुझे मेरी गलतियाँ सीखने को मिलती थी। मैंने ये भी देखा काफ़ी एस्पिरेंट्स को डर लगता है कि बहुत डिफ़िकल्ट टेस्ट है, मेरा स्कोर नहीं आ रहा है, तो वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। मैं उनके लिए कहना चाहूँगा कि आप ये जो टेस्ट दे रहे हैं ये मैटर नहीं करते हैं कि आपकी गेट में क्या रैंक आएगी। मैंने जहाँ भी टेस्ट दिए मेरी अच्छी रैंक नहीं आती थी, मेरा स्कोर कभी कभी सिंगल डिजिट में भी आया है थीमेटिक टेस्ट में, लेकिन बेस्ट मुझे यही फील हुआ कि मेरे को वहाँ उन टेस्ट से, उन गलतियों से मुझे काफ़ी लर्निंग मिली, मेरे कंसेप्ट इम्प्रूव हुए, मुझे नई ट्रिक्स मिली क्वेश्चन को अप्रोच करने की, और ख़ासतौर पर टाइम मैनेजमेंट की जो मैंने स्किल सीखी वो इन्हीं टेस्ट से ही इम्प्रूव हुई। स्पीड और एक्यूरेसी की बात है तो वो भी आप टेस्ट के थ्रू इम्प्रूव कर सकते हैं, आप रिविजन और फार्मूला रटने से आपकी एक्यूरेसी और स्पीड पे काम नहीं कर पाएंगे। एक और जो क्वेश्चन मुझसे काफ़ी बार पूछा जाता है कि एक्सर्जिक की टेस्ट सीरीज़ से क्या फ़ायदा हुआ, तो इसमें मैं कहना चाहूँगा कि मैं काफ़ी इंस्टीट्यूट्स के और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ मैंने ज्वाइन करी थी, जो मेरा इंस्टीट्यूट था वहाँ के टेस्ट में मैं देता था। मुझे ये फील हुआ कि एक पॉइंट के बाद काफ़ी रिपीटेटिव क्वेश्चंस हैं और कुछ क्वेश्चंस बहुत इररिलेवेंट भी होते थे जो कि बहुत गेट्स के लेवल से काफ़ी ज़्यादा थे। तो फिर मैं ऐसे नेट पे सर्च कर रहा था किसी और टेस्ट सीरीज़ की, और मुझे कोरा के थ्रू एक्सर्जिक की टेस्ट सीरीज़ के बारे में पता चला। मैंने ज्वाइन किया और उनके जो दो टाइप्स के टेस्ट थे, थीमेटिक और फुल लेंथ, तो मैंने थीमेटिक से स्टार्ट किया। तो फर्स्ट टेस्ट में ही मुझे ऐसा फील करा दिया कि मेरे कंसेप्ट के अंदर काफ़ी ब्लैंक स्पेसेस थी, और उससे देख के मैं डीमोटिवेट नहीं हुआ। मेरे को याद है पहला टेस्ट जो 15 नंबर का था उसमें मेरे 3-3.5 नंबर आए थे, और उसके बाद मैं इतना फ़ैन हो गया एक्सर्जिक के क्वेश्चंस का, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चंस की वैरायटी मिली है, आपके कंसेप्ट्स वही होंगे जो बाकी टेस्ट सीरीज़ में आपसे पूछे जाते हैं, आप जो क्लास में पढ़ते हैं, लेकिन जिस तरह से वो क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है आप एक्चुअली समझ पाते हो कि आप कहाँ गलतियाँ कर रहे हो। जो एक्सप्लेनेशन होता है आंसर्स का वो इतना हेल्पफुल था कि मैंने काफ़ी सारे नए कॉन्सेप्ट्स वहाँ उस एक्सप्लेनेशन के थ्रू जाने। प्लस जो पोस्ट टेस्ट एनालिसिस पर्सनल और डिटेल जो जनरल एनालिसिस फुल एंड टेस्ट के बाद मुझे मिला, उससे भी मुझे क्लियर हुआ कि मेरा जैसे टाइम मैनेजमेंट के अंदर लैग हो रहा था, कुछ टॉपिक्स में मुझे काफ़ी टाइम लग रहा था क्वेश्चन सॉल्व करने में, इस कारण मेरे अटेम्प्ट्स कंप्लीट नहीं हो पाते थे। तो इसलिए मैंने उन टॉपिक्स पे फोकस किया कि मैं कैसे उनमें स्पीड इंप्रूव करूं। तो उन्हीं के लिए मैंने क्वेश्चंस को कम्प्लीटली सॉल्व करने के लिए शॉर्टकट्स बनाए। मैं ऐसे स्टेप वाइज पहले कैलकुलेट करता था, इंटरमीडिएट स्टेप्स की कैलकुलेशन करता था वर्चुअल कैलकुलेटर के थ्रू, और इस कारण टाइम लग जाता था। फिर मैंने ये चेंज करी अप्रोच कि मैं एनालिटिकली सॉल्व करता था,
और उसके बाद जब मेरा फाइनल एक रिजल्ट आ जाता था तब मैं वर्चुअल कैलकुलेटर के थ्रू फाइनल आंसर कैलकुलेट करता था। तो इसके कारण मुझे हर क्वेश्चन में अप्रॉक्स 5 से 10 सेकंड का एक एडवांटेज मिला, जिसके कारण मैं गेट में अपना पूरा अटेम्प्ट भी कर पाया था और आधे घंटे पहले मेरा पेपर कंप्लीट हो गया था। एक और काफ़ी फ्रीक्वेंट डाउट मुझे मिला, जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशन में आ रहे हैं वो यही पूछते हैं कि मेरे पास एक साल है तो मैं स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक्स को रेफ़र करूँ या नहीं करूँ। मेरा सजेशन आप सबसे यही रहेगा कि एक साल टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है और बहुत कम भी नहीं है, तो इसीलिए आप उसको रेफरेंस बुक्स के अंदर अगर डिवोट कर देंगे तो आपके पास वही टाइम प्रैक्टिस के लिए कम हो जाएगा। और गेट के अंदर अच्छे स्कोर के लिए ज़रूरी यही है कि आप एक्यूरेटली और स्पीड के साथ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो। कंसेप्चुअल क्लैरिटी आप स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक्स के अलावा भी काफ़ी ऑनलाइन कंटेंट है, आप अगर कोचिंग ले सकें, आपकी फाइनेंशियल स्टैंडिंग ठीक है तो आप लें, नहीं तो उसके बिना भी आजकल नेट के ऊपर सारी कंटेंट अवेलेबल है। इवन एक्सर्जिक का ऑनलाइन जो वीडियो कोर्स है वो है, आप वो रेफ़र कर सकते हैं। स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक्स में आपको वही है कि टाइम अलग से डिवोट करना पड़ जाएगा, आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे, उसके बाद आप प्रैक्टिस के लिए टाइम नहीं निकाल पाएंगे। एक और डाउट जो मुझे काफ़ी एस्पिरेंट से मिला कि मैंने कैसे क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट किया था और स्क्रिबल पैड का कैसे यूज़ किया, तो सबसे पहले तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि मतलब मेरा तरीका ये था कि जो सबसे ईजी क्वेश्चन हैं जिनके अंदर मुझे डायरेक्टली क्वेश्चन को पढ़ते ही अप्रोच समझ में आ जाए, मैं उन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करता था। एप्टीट्यूड मेरा स्ट्रॉन्ग था तो सबसे पहले इसीलिए मैंने वो 10 क्वेश्चन एप्टीट्यूड वाले अपीयर करें, इंग्लिश एंड एप्टीट्यूड, और उसके बाद सिंगल मार्क वाले क्वेश्चंस जो कि मुझे लगे कि सिंगल लाइन फार्मूला है या इवन विदाउट फार्मूला आप कर सकते हो वो करें। इस तरह करके मैं एंड तक गया, लास्ट क्वेश्चन तक। फिर उसके बाद वापस आया और जो क्वेश्चंस मैंने रिव्यू के लिए मार्क किए थे उनको किया। ऐसा करते करते मैंने 2 या 3 साइकिल्स में गेट का पूरा क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किया था। और स्क्रिबल पैड का, जैसे वो 10 पन्नों का एक नोट पैड होता है और वो आपको और नहीं मिलता है, इसलिए आप उसको जुडिशियसली यूज़ करें। और इस यूज़ की प्रैक्टिस आप खुद से ही कर पाएंगे, आप जो टेस्ट सीरीज अपीयर होते हैं तो आप ट्राई यही करें कि आप उस तरह का एक नोट पैड अपने साथ में रखें और उसको ही मिनिमम स्पेस यूज़ करके आप उस टेस्ट को कम्प्लीट करें। और एक डाउट जो मुझे काफ़ी एस्पिरेंट से मिला वो ये था कि सिली मिस्टेक्स को कैसे अवॉइड करता हूँ। तो फ्रैंकली स्पीकिंग, सिली मिस्टेक्स मुझसे भी हुई हैं और अभी भी होती आई हैं, गेट के एग्ज़ाम में भी हुई थी। मैंने जो तरीका लगाया इम्प्रूवमेंट का, ये 2 स्टेप्स में करता था। सबसे पहले तो कि जितना ज़्यादा हो सके मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करता था। शुरुआत में मैंने जब टेस्ट लगाए तो मैं टाइम फॉलो नहीं करता था, मैं अपनी एक्यूरेसी पर ज़्यादा फोकस कर रहा था, इसलिए मेरी स्पीड स्लो थी। धीरे धीरे मैंने स्पीड पर काम किया तो मेरी फिर सिली मिस्टेक्स भी बढ़ने लगी। इसके लिए फिर मेरा फोकस हुआ कि पोस्ट टेस्ट एनालिसिस जो था उसके थ्रू मैंने आइडेंटिफाई किए वो टॉपिक्स जहाँ पे मेरी सिली मिस्टेक्स ज़्यादा होती हैं, क्योंकि अल्टीमेटली किसी ना किसी फॉर्मूले में कोई टर्म मिस हो जाती थी और उस कारण मेरी सिली मिस्टेक हो जाती थी। दूसरा, वर्चुअल कैलकुलेटर पे कई बार ऐसा होता था कि कुछ और बटन दबाना था, कुछ और बटन प्रेस हो गया। तो इन 2 का यही था कि आप जितना टेस्ट सीरीज टाइम लिमिट के साथ प्रैक्टिस करेंगे और एक ठंडे दिमाग के साथ अप्रोच करेंगे तो आप अपनी सिली मिस्टेक्स मिनिमाइज़ कर सकते हैं। कंप्लीट एलिमिनेशन तो मेरे हिसाब से नहीं पॉसिबल है। एक और डाउट जो काफ़ी एस्पिरेंट्स ने मुझसे पूछा कि मैंने क्या रिवीजन स्ट्रेटजी लगाई और कैसे शॉर्ट नोट्स बनाए थे, तो इसके लिए मैं सबसे ये कहना चाहूँगा कि रिवीजन का बेस्ट अप्रोच आप प्रैक्टिस से ही कर पाएंगे। जो थ्योरी पोर्शंस हैं उसके लिए नो डाउट आपको बुलेट पॉइंट्स के शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे, स्पेसिफिक टॉपिक्स के बनाएँ, बहुत ही कंसाइज बनाएँ, ज़्यादा उसमें वैरायटी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चंस जो आप देखेंगे पास्ट ईयर्स के लिमिटेड टॉपिक से ही थ्योरी क्वेश्चंस आते हैं। तो आप वो कंटेंट को रेगुलरली रिवाइज करें मंथली बेसिस पे। और जहाँ तक न्यूमेरिकल्स की बात है तो उसके लिए आपके फार्मूले टिप्स पे होने चाहिए। मैंने इसके लिए फार्मूला शीट्स बनाई थी, अराउंड 25-30 A4 पेजेस लगे थे मेरे भी, जिसके अंदर मैंने टॉपिक वाइज, जैसे हीट एक्सचेंजर के टॉपिक हुआ, फ्लूइड के अंदर विस्कोसिटी वाला अलग, बायोन्सी वाला अलग, ऐसे थर्मोडायनेमिक्स, ऐसे फिर थ्योरी ऑफ मशीन्स। तो आप इस तरह के फार्मूलेज आपके रेडी होंगे तो आप फटाफट से गो थ्रू कर सकते हैं। एग्ज़ाम के 15 मिनट पहले मैंने एक बार ये शीट जस्ट गो थ्रू करी थी और मुझे फील हुआ कि हाँ सारे फार्मूलेज मेरे हैं, तो मैं कॉन्फिडेंटली पेपर में अपीयर हुआ था। बाकी आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए, चिंता मत करिए कि आपके टेस्ट सीरीज में स्कोर कम आ रहा है, मेरे खुद के बहुत कम आते थे, 15 नंबर में से 4-4 नंबर भी आए हैं मेरे। तो कॉन्फिडेंट रहिए, कूल माइंड रखिए और आप श्योरली गेट क्रैक कर देंगे।